आदाब नाजरीन, मैं मोहम्मद दस्तगीर, आप देख रहे हैं तेलंगाना स्टार न्यूज़। मिलादुन्नबी के मौके पर मरकज़ मिलाद कमेटी राजेंद्र नगर की जानिब से ब्लड डोनेशन कैंप रखा गया, जिसमें खुसूसी मेहमान जनाब एक्स MLA टी प्रकाश गौड़ राजेंद्र नगर कॉन्स्टिट्यूंसी, ज़ेरे निगरानी जनाब मोहम्मद मुर्तज़ा अली ग्रेटर हैदराबाद RTC माइनॉरिटी प्रेसिडेंट, ज़ेरे सदारत जनाब मुस्तफ़ा अली, जनाब हाफिज कुतुबुर रहमान, जनाब सरफराज सिद्दीकी, कोऑर्डिनेटर जनाब समीर नवाज के साथ 100 लोगों ने खून देकर अपना ताउन किया। इस प्रोग्राम में कारपोरेटर श्रीलता महात्मा, डायरेक्टर जनाब डेविड, राजेंद्र नगर प्रेसिडेंट जनाब P धर्मा रेड्डी, जनाब मोहम्मद सलीम भी मौजूद थे। बोलिए सर। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मरकज़ी मिलाद कमेटी राजेंद्र नगर और रेड क्रॉस के इश्तराक से आज IB पैलेस में सुबह 9 बजे से 4 बजे तक ब्लड डोनेशन कैंप, खून का अतिया कैंप मुनक़िद किया गया, जिसमें बहुत सारे हजरात 65 से ज़ायद हजरात अभी तक खून दे चुके हैं। इसमें बिना मजहब व मिलत हजरात खून दे रहे हैं। अल्लाह पाक उनको अजर अज़ीम अता करे। और साथ ही साथ मैं
हमारी मेलाद कमेटी के सदर साहब का शुक्रिया अदा करता हूँ जो अरकान कमेटी की बड़ी हिम्मत अफजाई की और दीगर अरकान कमेटी ने जो है मिलजुल के काम किया, बहुत मेहनत की। इसमें काबिल ज़िक्र मोहम्मद समीर खादरी साहब है, अल्लाह पाक उनको, उनके दोस्तों को, उनके रफ़ा को अजर अज़ीम अता करे। मैं दुआ गो हूँ कि जो हजरात खून का अतिया दिए हैं अल्लाह पाक उनके खून के अतिये को कबूल फरमाएँ और अजर अज़ीम अता फरमाएँ। साथ ही साथ हम मेलाद कमेटी दुआ गो है कि इस मुल्क में भाईचारगी, अमन, शांति हो और हम सब मिलजुल के रहे, जो है अल्लाह पाक इसको कबूल फरमाए। अस्सलाम वालेकुम। ब्लड कैंप गए साल भी करे, अभी इस सेकेंड टाइम हो रहा है। अभी तक जो है 4 बजे तक इसका वक्त है। अभी तक 65 से ज़ायद लोग खून दे चुके हैं। इंशाल्लाह 100 से ज़ायद 150 तक उम्मीद कर रहे हैं।